अस्सलामुअलैकुम जनाब सारे दबे यूट्यूब चैनल हंजरा DDB गोट फार्म मुदस्सिर अब्बास हंजरा नवाज रियाज हंजरा की फार्म की बकरियां आपको दिखाता हूँ। पहले भी मैंने कई वीडियो में दिखाई हैं बकरियां, तो आज फिर आपको दिखाता हूँ। गुठलियाँ खा रही हैं बकरियां, चेक करें जनाब, ये देखें जनाब। DDB की अच्छी से अच्छी बकरियां आपको दिखाता हूँ। ओरिजिनल DDB की चेक करें जनाब। बकरियां चेक करें, माशाल्लाह हर रंग की बकरी यहाँ मौजूद है। चेक करें जनाब, हर कलर है। अगर किसी भी भाई ने रियाज हंजरा के फार्म की बकरियां ख़रीदनी हैं तो हमसे रब्ता करें। जिस तरह की बकरी भी ख़रीदना चाहता हो, न्यू पाठ या गब्बन या बच्चों वाली, DDB की जैसी बकरी ख़रीदना चाहे तो हमसे रब्ता करें। बकरियां चेक करें, माशाल्लाह। शाम का वक्त है, आज सर्दी बहुत ज़्यादा है। बकरियां चेक करें, माशाल्लाह। ये देखें जरा, चेक करें जनाब। माशाल्लाह चेक करें, फार्म भी बहुत बड़ा है। ये देखें जरा। हमसे रब्ता करने के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर लिख लें 0373728419 और हमारा फ़ोन नंबर कॉल नंबर है 03468478 कोई भी भाई हमसे रब्ता करना चाहता है तो बिना किसी तकलीफ़ के कर सकता है। कोई फ्रॉड नहीं है, कोई कुछ नहीं है। बकरियाँ आपके सामने हैं, जो भी बकरी आपको पसंद होगी इंशाअल्लाह मुनासिब कीमत में आपको मिल जाएंगी। कोई भाई खुद फार्म पर आना चाहे तो आ सकता है। अगर कोई नहीं आ सकता मजबूरी के बायस तो कार्गो भी करवा सकते हैं। माशाल्लाह बकरियां चेक करें, चेक करें जनाब। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें ताकि हर हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।